बहुत लोगों को खर्राटों की समस्या होती है, खुद तो परेशान होते हैं, दूसरे भी परेशान होते हैं। तो एक्यूप्रेशर थेरेपी में यहाँ पर उभरा हुआ जो हिस्सा है ये आपकी नाक बताया गया है। यहाँ पर इसको रेड कलर का डॉट करना है। ये आपको दोनों हाथों में करना है। ये जब आपको रात को करके सो जाएंगे और दिन में भी जब भी टाइम मिले 4 से 6 घंटे से रखिए, रात को लगा कर सो जाइए। जब आप ये कंटिन्यू करेंगे तो धीरे धीरे खर्राटों की समस्या से निजात मिलेगी, आपकी नींद भी अच्छी होगी और आपके आसपास वालों की भी नींद अच्छी होगी। इसे ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत इफ़ेक्टिव है।